नमस्कार मु डॉक्टर संजीव महांती चेन्नई रो जड़े ईएनटी सर्जन कान नाक गला विशेषज्ञ आपण पाखु आज आम परामर्श करवा छुआ मानकर जो ईएनटी प्रॉब्लम जो हुए आप शुणुवे बहुत जनकर टॉन्सिल एडिनॉइड कहती कान कथा हुए कान पूज बाहर ये सब मूल कारण कौन मेन हूँ वैक्सीनेशन छुआ नवजात शिशु जन्म पर जी वैक्सीनेशन शेड्यूल जो थाए से कंप्लीट कोर्स करवा छड़ा रेगुलर जदि गोटे छुआ राति शोला बेलू पाटी खोलिक निश्वास निए कि गोटे घुंगुड़ी मारे गोटे छुआ जो शोला बेलू एपट सेपट हो रात सारा बापा माँ चिंतित हो आसवे कहे जमा शोई पारनी बहुत कष्ट दे सब इन्वेस्टिगेशन करने आगे गोटे परामर्श ईएनटी सर्जन सागर गोटे स्पेशलिस्ट पाखक आसी तार नेक्स्ट ट्रिटमेंट कौन से बुझा आम जानू एमती हेड़ा कले खाली को कान भितर मिडिल इयर आम को नाक कान भितर जो रास्ता जाम हो जाए से जाम है श्रवण शक्ति कमी जाए से कान पर्दार गोटे छिद्र हबार चान्स थाए और से कान पूज बाहर सब ट्रिटमेंट केवल सर्जिकल आम एडिनॉइडेक्टमी को आजकल ये आधुनिक इंस्ट्रूमेंट सब अच्छी सेटा जो लेजर कोब्लेशन ब्लीडिंग न हो इंडोस्कोपी द्वारा बाहर कटाकटी न करी आम से माध्यम ऑपरेशन कर सक्सेसफुली।